बंदूक में लगेगा टायर, यह ट्रैक्टर में लगेगा धागा और यह पतंग में लगेगा गोली। अरे अबाजी तूने तो गलत कर दिया, देखो मैं ठीक कर देता हूँ। पतंग में लगेगा टायर, यह बंदूक में लगेगा धागा और यह ट्रैक्टर में लगेगा गोली। अरे तुम दोनों तो गलत कर दिया, देखो मैं ठीक कर देता हूँ। दोस्तों हमारे तरह आप भी इंडिया से हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में लिखिए इंडियन। बंदूक में लगेगा गोली, यह ट्रैक्टर में लगेगा टायर और यह पतंग में लगेगा धागा।